इस फ़ैन में हमिंग साउंड की प्रॉब्लम है और ये जैम भी है, सही से चल नहीं पा रहा है, तो स्टक हो जाता है बार बार। चलिए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। और बार बार इसे बिजली के इसमें लगाते हैं, हाथ से घुमाते हैं तो ये बार बार जाम हो जाता है। देखिए स्टक हो रहा है, बार बार शो कर रहा है यहाँ पे। ये बहुत आसानी से आप इसे अपने घर पे ही ठीक कर सकते हैं। पहले देखते हैं इसे चला के, ये जाम हो रहा है, मतलब ये चल तो रहा है, इसका कैपेसिटर भी सही है। चलिए तो इसे खोल लेते हैं। बहुत सावधानी से ये काम करते रहें ताकि चीज़ ज़्यादा ख़राब ना हो। ये हमने ऊपर की डाउन रोड हटा दी है। अब ये कैपेसिटर की असेंबली, वायरिंग वाली असेंबली को हटा लेते हैं। ये कैपेसिटर पे मैंने गीट मार दी है ताकि मुझे याद रहे कि येलो वाली कौन सी तार कहाँ लगानी है, ज़्यादा टाइम ना खर्चो। अगर आपको नहीं पता रखता, याद नहीं रहता, या तो आप टेप लगा लें या फिर कैमरे से फ़ोटो खींच के रख लें, बाद में आपको लगाने में आसानी होगी, याद रहेगा। ये हाउसिंग में इस तरह से कट बना होता है जिससे आप वायरिंग को अंदर डाल सकते हैं। ये हमने स्क्रू खोल दिया। अब इसकी आउटर कोर को बाहर निकाल दिया। अब इसे हल्का सा टैप करते हैं वायरिंग को, लेकिन सावधानी से हटा लें। और ये टैप किया और ये हमारा खुल गया। अब इसको, कॉइल को अच्छे से मोटर को रख लें कपड़े में ढक के ताकि ख़राब ना हो। अब इसका बेयरिंग निकालते हैं। ये बेयरिंग निकालने के लिए अब हम इसे बेयरिंग निकालते हैं। चलिए अब इसको पहले ज़मीन में रख लिया क्योंकि ऊपर निकल नहीं रहा है टेबल पे। कोई भी चीज़ ले लीजिए जिससे बेयरिंग में फंसा सकें, लेकिन इतना तेज़ ना मारे, उसके पीछे हल्का हल्का टैप करें ताकि वो बाहर निकल जाए। बहुत इजीली निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर थोड़ा जाम है तो थोड़ा सा उसमें डीजल वगैरह या फिर WD-40 डाल लें ताकि वो आराम से निकल जाए। ये बेयरिंग अब हमारा बाहर निकल चुका है। अब इसको चेक कर लिया, इसमें प्ले है, बहुत हल्की सी प्ले है जो हिलाने में बहुत हल्की सी, हाथ में सिर्फ टिक टिक की आवाज़ आएगी जो ईज़िली ऐसे आपको पता नहीं चलेगा। तो अब इस बेयरिंग को निकाल लेते हैं। मैं इसमें दोनों बेयरिंग चेंज करूँगा, पर मैं अभी आपको सिर्फ एक बेयरिंग में दिखा रहा हूँ, दूसरा आप इसी तरीके से दूसरा भी चेंज कर ले। अगर आपके पास बेयरिंग पुलर नहीं है तब आप किसी स्क्रू ड्राइवर या कोई नुकीली चीज़ से उसे खोल लें। अब बेयरिंग लेने के लिए हमें चाहिए उसका नंबर देख लें और उसी साइज़ का एक बेयरिंग बाज़ार से ख़रीद लें। 30-40 रुपए का ये बेयरिंग आपको मिल जाएगा इजीली हार्डवेयर शॉप में। अपने आसपास की हार्डवेयर शॉप से ख़रीद लें। तो ये नंबर है इसका, तो ये नंबर, इसको बस इजीली इसमें फिट करें, हल्का सा प्रेस करें, नहीं तो किसी चीज़ से लकड़ी जैसी कोई चीज़ हो उससे ही ठोकें, कोई हथौड़ी या प्लास पेचकस उससे ना ठोकें। या फिर इसके मेटल पे मार के हल्का सा प्रेस करके इसे दबा दें। जब ये अच्छे से फिट हो जाए तो उसके बाद अपना बाकी असेंबलिंग वापस कर दें। ये वायरिंग का ध्यान रखें, ये कटनी नहीं चाहिए वरना और ख़राब हो जाएगी। जितना आपका सही नहीं होगा उससे ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। वायरिंग को सही से, जिस तरीके से डिज़ाइन बना हुआ उसी तरीके से करें। यह आगे की तरफ लगता है, इसमें इसका रोटर लगा दिया हमने बाहर से। और ये अब हमारा पंखा तैयार हो चुका है, बस अब इसे असेंबल करना बाकी रह गया है। तो इसको प्रेस कर लेते थोड़ा अच्छे से। ये स्प्रिंग ऊपर की तरफ लगा दी, बाकी इसकी बाहर की हाउसिंग लगा दी। अब जिस तरीके से आपने कनेक्शन खोले थे वापस उसी तरीके से कस लें उन्हें। तो ये अब हमारे सारे कनेक्शन लगे हुए हैं।
बस अपने पंखे को थोड़ा सावधानी से काम करते रहे, अदरवाइज़ जितना आप सही नहीं करेंगे उससे ज़्यादा आपका ख़राब हो जाएगा। तो ये अब आपका स्क्रू कर लेते हैं यहाँ पे, फिर उसके बाद डाउन रोड भी लगा देंगे। ये किसी भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये हमारा टाइट हो गया स्क्रू, बस इजी इसको कस दिया हमने। और इसे कसने के बाद इसमें अब डाउन रोड लगा देते हैं। पहले वायरिंग हट कर ले पीछे की तरफ, ताकि वो डाउन रोड से कटे ना। ये हमने स्क्रू लगा दिया, डाउन रोड लगा के इसको टाइट कर लें अच्छे से, ताकि गिरे ना। चलिए हमारा स्क्रू भी लग गया। अब इसे टेस्ट करते हैं। अब ये चल रहा है। मैंने इसमें दोनों बेयरिंग चेंज किए हैं,